दो तो चांद तारों को तोड़ लाऊंगा मैं, इन हवाओं को इन घटाओं को मोड़ लाऊंगा मैं। कैसा मंजर है मेरी आंखों में, कैसा एहसास है, पास दरिया है दूर सहरा है फिर भी क्यों प्यास है। कदमों में जहां ये रख दूं, मुझसे आंखें चार कर लो, जितना बेकरार हूँ मैं